ओम मित्रों, सभी को ओम। मैं सुनील डोंगरवार अपने यूट्यूब चैनल योगा फॉर माइंड एंड सोल में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। मित्रों, आज जानेंगे ओमकार प्राणायाम के बारे में, उद्गीत प्राणायाम के बारे में। इसे उद्गीत प्राणायाम भी कहा जाता है मित्रों, कि ओम के उच्चारण का, इस प्राणायाम का हमारे जीवन में क्या महत्व है, ओमकार के उच्चारण का हमारे जीवन में क्या महत्व है, इसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। मित्रों, ओमकार, ओम, ये बड़ा ही चित्ताकर्षक और पवित्र शब्द है। ओम, भगवान ने ध्रुवों की आकृति ओमकारमय बनाई है। यह पिंड, देह तथा समस्त ब्रह्मांड ओमकारमय है। हमें ओमकार का उच्चारण अपने जीवन में करना चाहिए। ओमकार का हमारे जीवन में, ओमकार के उच्चारण का हमारे जीवन में क्या महत्व है, इसके बारे में आज बात करेंगे। ओमकार कोई आकृति या व्यक्ति विशेष नहीं है, बल्कि ब्रह्मांड में विद्यमान एक दिव्य शक्ति है, जो कि सारे ब्रह्मांड का संचालन कर रही है। उस परम शक्ति से, उस दिव्य शक्ति से आज हमें जुड़ने की आवश्यकता है, जो कि इस सारे ब्रह्मांड में विद्यमान है। इस ब्रह्मांड में विद्यमान उस शक्ति से आज हमें जुड़ने की आवश्यकता है, जो कि कण कण में, हर उस प्राणी मात्र में विद्यमान है। इस धरती के हर उस कण में विद्यमान उस शक्ति से आज जुड़ने की आज आवश्यकता है। ओमकार का उच्चारण का हमारे जीवन में क्या महत्व है, आज इसके बारे में जानेंगे। उस शक्ति के बारे में जानेंगे, उस दिव्य शक्ति के बारे में आज हम जानेंगे। उद्गीत प्राणायाम, मित्रों, इसे उद्गीत प्राणायाम भी कहा जाता है। ओमकार बड़ा ही चित्ताकर्षक और पवित्र शब्द है। ओम, जानेंगे उसके विधि और पद्धति के बारे में। 3 से 5 सेकंड में सांसों को अंदर एक लय के साथ अंदर भरना है और पवित्र ओमकार शब्द का उच्चारण करते हुए 15 से 20 सेकंड में सांसों को बाहर छोड़ना है। एक बार उच्चारण पूर्ण होने के बाद में पुनः 3 से 5 सेकंड में सांसों को, एक बार उच्चारण पूर्ण होने के बाद में पुनः 3 से 5 सेकंड में सांसों को अंदर गया भरना है, एक लय के साथ में अंदर भरना है और 15 से 20 सेकंड में ओमकार की पवित्र ध्वनि पूर्वक सांसों को बाहर छोड़ना है। इस प्रकार 3 मिनट में 7 बार प्रत्येक व्यक्ति को ओमकार का उच्चारण करना चाहिए। उस उद्गीत प्राणायाम का अभ्यास अवश्य करना चाहिए। उद्गीत प्राणायाम का अभ्यास हमें अपने नित्य कर्म, शौच, स्नान आदि से निवृत्त होकर करना चाहिए। और ब्रह्म मुहूर्त का अगर समय रहता है तो अच्छा ही है। हमें ब्रह्म मुहूर्त में इसका अभ्यास करना चाहिए। तो जानेंगे इसके विधि और पद्धति के बारे में। अंगुष्ठ और तर्जनी के अग्रभागों को मिलाकर यह मुद्रा बनाई जाती है। इसे ध्यान मुद्रा भी कहा जाता है मित्रों। इस प्रकार से अंगुष्ठ और तर्जनी के अग्रभागों को मिला करके यह मुद्रा बनाई जाती है। इसे ध्यान मुद्रा भी कहा जाता है। आंखें बंद, दोनों हाथ घुटने पर,
ओमकार का हमारे जीवन में क्या महत्व है। मित्रों, ओमकार का उच्चारण हमारे जीवन में काफ़ी महत्व रखता है। ओमकार के उच्चारण से हम अपने जीवन में शांति को प्राप्त कर सकते हैं, अपने जीवन में शांति को प्राप्त कर सकते हैं। ओमकार के उच्चारण से हम अपने जीवन में शांति को प्राप्त कर सकते हैं, हम अपने जीवन लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं ओमकार के उच्चारण से। ओमकार का उच्चारण हमें प्रतिदिन करना चाहिए। 3 मिनट में 5 से 7 बार हमें ओमकार का उच्चारण अपने जीवन में प्रतिदिन करना चाहिए। असाध्य रोगों से ग्रस्त एवं योग की गहराइयों में उतरने की इच्छुक साधक इसका 5 से 10 मिनट तक अभ्यास कर सकते हैं। उद्गीत प्राणायाम एक सौम्य प्राणायाम है, इसलिए अगर इसका कोई साधक लंबा अभ्यास भी करता है तो हानि होने की कोई संभावना नहीं है। असाध्य रोगों से ग्रस्त एवं ध्यान की गहराइयों में उतरने की इच्छुक साधक इसका 5 से 10 मिनट अभ्यास कर सकते हैं। यह एक सौम्य प्राणायाम है। अगर इसका कोई साधक लंबा अभ्यास भी करता है तो हानि होने की कोई संभावना नहीं है। उद्गीत प्राणायाम, इसका हमारे जीवन में आज काफ़ी महत्व है। आज की भागदौड़ भरी जिंदगी में तो ये और ही अधिक महत्व रखता है हमारे जीवन में। तो हमें ओमकार का उच्चारण प्रतिदिन करना चाहिए। ओमकार का उच्चारण हमें शांत और एकांत जगह में करना चाहिए। हमारे जीवन में काफ़ी महत्व रखता है ओमकार का उच्चारण। आज जरूरत है उस दिव्य शक्ति से, उस परम तत्व से हमें जुड़ने की, जो कि इस सारे ब्रह्मांड में फैली हुई है। इस ब्रह्मांड में फैली हुई दिव्य शक्ति से आज जुड़ने की आज हमें आवश्यकता है। तो हमें ओमकार प्राणायाम का अभ्यास प्रतिदिन करना चाहिए और हमें इसे अपने जीवन में अपनाना चाहिए। ओमकार प्राणायाम, उद्गीत प्राणायाम, उस शक्ति से आज हमें जुड़ने की आवश्यकता है जो कि इस सारे ब्रह्मांड का संचालन कर रही है। उस परम तत्व, उस परम शक्ति से आज हमें जुड़ने की आवश्यकता है। तो हमें ओमकार का उच्चारण प्रतिदिन करना चाहिए और हमें इसे अपने जीवन में अपनाना चाहिए। और तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के धन्यवाद। ओम। सभी को ओम।